बात सुनो, ये तुम्हारी बीवी मैके क्या जाती है? तुम तो गायब ही हो जाते हो भाई। कल भी ऑफिस से लेट आए हो और आते ही दोस्तों में चले गए। अब तुम्हें क्या याद दिलाना पड़ेगा कि तुम्हारे माँ बाप अभी जिंदा हैं? जब हम मर जाएंगे ना, तब अपनी मनमानियां करना। अभी एक दोस्त आया हुआ है आउट ऑफ सिटी से, उसके साथ प्लान बन गया, इसलिए देर हो गई। आपका मूड क्यों ऑफ है? हाँ, जैसे तुम दोनों भाइयों को मेरे मूड की बड़ी फिक्र है। मैं जीऊं या मरूं, तुम लोगों को कोई फर्क पड़ता है? तुम लोग तो सिर्फ अपनी मनमानियां करते हो और वो भी बहुत अच्छे से कर रहे हो। आपने खुद ही तो फुरकान और लुबना के रिश्ते के लिए हामी भरी थी। ये बात तुम्हें किसने बताई है कि मेरा मूड लुबना और फुरकान के रिश्ते की वजह से ऑफ है? बज़ाहिर और कोई वजह तो नजर नहीं आ रही मुझे। तुम्हारी भी बात मानी थी ना, तो उसकी भी दिल रखना पड़ेगा ना। अच्छा, फिर रिश्ता लेकर कब जा रही हैं आप? अभी नहीं, अभी 3 रात तक मुझे इस्तखारा करना है, उसके बाद। चलें ठीक है, आपको जो करना है करें, मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही है, मैं निकलता हूँ। तुम्हारे और फरिया के लिए मैंने अच्छा सा लंच तैयार किया, वो लेते जाना। ये क्यों कर रही हैं आप ये सब? अरे भाई, जो मुझसे प्यार से मिलेगा मैं भी उससे प्यार से मिलूंगी ना। और सुनो, फरिया बहुत अच्छी लड़की है मम्मी, लेकिन उसके इरादे अच्छे नहीं है। ये तुम जानो और फरिया जाने, समझ आ गई ना? भाई, मैं अपने घर के दरवाजे किसी के लिए बंद नहीं कर सकती। चले ठीक है, मैं निकलता हूँ, मुझे देर हो रही है। ठीक है, लंच लेते हुए जाना, भूलना नहीं। जी, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। काश घर का काम भी इश्क की तरह होता, करना ना पड़ता, बस हो जाता। आप ही चाय दे देंगी? चाय को छोड़ो, पहले ये बताओ कि सबके सामने तुमने पैसे वाली बात क्यों की कल? वो मुझे गुस्सा आ गया था। गुस्सा इतना आता है ना तुम्हें? अपने गुस्से पे जरा काबू रखो। जितना मैं इस बात को छुपाना चाह रही हूँ, दबाना चाह रही हूँ, उतना ही तुम सबके सामने लेकर आ गई हो। जानती भी हो अकबर के सामने मुझे कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ी है। सॉरी आपी, मेरा मकसद अकबर भाई की इंसल्ट करना नहीं था। लेकिन वो तो हो गई ना, कितने शर्मिंदा हो रहे थे अकबर सबके सामने। सॉरी। तुम्हारी सॉरी का क्या फायदा? जो होना था वो तो हो गया, जो कहना था तुमने कह दिया। अब ये दुआ करो अपने लिए कि सबका दिल दुखाकर तुम फुरकान के साथ खुश रहो।